क्या आपने कभी सोचा है कि बर्ड्स अपने आप को इन चींटियों से क्यों कटवाती हैं? दरअसल इसके पीछे एक साइंटिफिक रीजन है जिसे कहते हैं एंटिंग। और ये कोई पागलपन नहीं बल्कि बर्ड्स की चतुराई है। लेकिन ये ऐसा करती क्यों हैं? दरअसल चींटियां अपने बचाव में फॉर्मिक एसिड छोड़ती हैं। वही ये एसिड पंखों और त्वचा पर मौजूद जूं, माइट्स और अन्य परजीवियों को मारने या भगाने में मदद करता है। फॉर्मिक एसिड बैक्टीरिया और फंगस के विकास को भी रोकता है, जिससे पंख स्वस्थ रहते हैं। वही कई शोध बताते हैं कि पक्षियों के लिए यह एक तरह का ग्रूमिंग और आराम देने वाला व्यवहार भी है।